अल्लाह के बंदो, नमाजें फर्ज है आप लोगों पर, लोगों की गुलामी नहीं फर्ज आप पर, अल्लाह की गुलामी फर्ज है आप पर। 25-30 हजार रुपए के लिए बॉस के सामने हाथ बांध के खड़े हो सकते हो, लेकिन वो रब जिसने करोड़ों की आंखें दी, करोड़ों के कान दिए, करोड़ों का दिल दिया और दुनिया में रहने सहने का ढंग दिया, एक इंसान पर इतनी नेमतें की, अगर वो गिनने बैठ जाए तो गिन ना सके, इसकी मैथमेटिक फेल हो जाए, उस अल्लाह के सामने 5 मिनट हाथ बांधना हमारे लिए मुश्किल है, हमारा दिल नहीं चाहता। एहसान फरामोश लोग हैं हम।